ये माइक्रोमैक्स की एलईडी टीवी है 32 इंच की। इसमें प्रॉब्लम साउंड का था, यानी साउंड डिस्टरबेंस था यहाँ से इस आईसी से। तो इसमें जो मॉड्यूल लगाया गया है इसे आपको दिखा दें। इस तरीके से आप इसे लगा सकते हैं। ये देखिए, ये है सप्लाई, और ये सप्लाई जो है यहाँ पर ये 12 वोल्ट यहाँ पे जॉइंट कर दिए हैं, और यहाँ पे जो है ये इनपुट है जो कि लेफ़्ट और राइट ये यहाँ पर दिए हैं। अब आपको इसके साउंड सुना दें। यहाँ पर देखें, ये है इसका साउंड क्वालिटी, जैसा कि आप क्लियर सुन पा रहे हैं। और ये देखिए इसका पिक्चर, ये है।